बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हज़रत अली फरमाते हैं, जिस शख्स की नीयत ख़राब हो वो हमेशा गम व फ़िक्र में मुब्तला रहेगा। दुश्मन पर एहसान करना बड़ी कामयाबी है। इल्म सबसे बेहतरीन विरासत है। हसद को कभी शफा नहीं होती और ख़ाइन से कभी वफ़ा नहीं होती। दोस्तों से मशवरा लेना ऐन हदायत है। दुनिया मोहब्बत का घर है। ख्वाहिश परस्ती फितनों की सवारी है। ज़्यादा मजाक करना बेवकूफ़ी है। झूठा आदमी ज़िल्लत के गड़े के किनारे पे खड़ा है। जिस शख्स में अमानत की सिफ्त न हो, इसको अपना राजदान ना बनाओ।